आपण मानक भल भाव आशीर्वाद रे मु जो जगह अच्छी मुझे छिंकिले भी न्यूज रे आसुची तो लोकंकर जो मो प्रति भल पाइबा माइंड सेट जहाँ थी ये सब शुणिकी कौन भावे मद पिकी जी टर्चर कर 8 वर्ष टर्चर क्या किए करे आगे कौन से कथा आस बाइट से तो जो भाया प्रकार इनसल्ट वी आर गेटिंग माय मॉम एंड माय फैमिली तो देखा जाओ कौन हम बहुत मन दुख मोर माँ को देह भी ठीक ना सी ना मो सहित आसते बैठ देवाई आउ देखा जाओ कौन हो काली पर्यंत आपण होपफुल थिले काली भी हमको जेतबे कहूतिले आपण होप सर एबे भी अच्छी बट दैट इज नॉट द वे कि जन को एमती माने एते बेइज्जती करिवे मिछ एलिगेशन लगै कि तापर कॉम्प्रोमाइज करबा तो एटा कोन ठीक न ना सी जे आपण कॉम्प्रोमाइज कर हां के सामने को सी कहउछथि जे पर्यंत आपण गोटे कॉल भी कलेनी जे कॉम्प्रोमाइज आपण तरफ रु मीडिया रे कहउछथि कि मीडिया रे कहूँ कौन कर मु कहीं कॉल करी आम से मार मा दिन मागले टाइम ता भीतर प्रेस मीट करवार कौन आगे ठीक बुझी परछन तो दैट इज नॉट द वे प्रेस मीट 2 दिन पर भी कर पाइ साथ ना ना सेटा किछ नै मो कॉम्प्रोमाइज चाहूँ बट दिस इज नॉट द वे मु शेयर कहूँ दिस इज नॉट द वे टू कॉम्प्रोमाइज यू विल इंसल्ट समवन मु आपन को गोटे जाबड़ा मार देबे तापर सॉरी कहबे एटा ठीक कथा न ना कि आपन मते गोटे जाबड़ा मार देबे तापर क्षमा मागिबे ठीक कथा न सर मु आईन नियम को बहुत माने मते जहा नियम कहछंती आईन जहा कहछंती सर ए जो सर गोटे पटे श्रिया बारंबार स्टेटमेंट करतु गणमाध्यम का आसुछि आपन पर एभଳି परिस्थिति रे जदि आशावादी आपन कॉम्प्रोमाइज पई कोन रिक्वेस्ट करिवे श्रिया और ताको फैमिली सर मु या कहबी जे देखो प्रथम गोटे कथा कहबी जे ए भी जिंस हला आपण माने हठात आसिकी मो घर पहुँचले आ ठाकुर घर भी देखिले बट ताकू गोटे न्यूज चैनल मु जाननी से आमे कुआडे हठात से ठाकुर घर कर देलु बोली भी माने कहगला एटा बहुत बात अच्छी तो कौटी ना कौटी टिके आम मीडिया माध्यम रे भी से हुए तो डगमगाऊ माइंडटा से केतबे प्रेस मीट कर दउछन केतबे कौन कहि दउछन किंतु से जहाँ कहउछन भाबिचिंती कहबा कथा काहे ना से जिनस मु आपण मानक भल भाव आशीर्वाद रे मु जो जगह अच्छी मुझे छिंकिले भी न्यूज रे आसुची तो लोकंकर जो मो प्रति भल पाइबा माइंड सेट जहाँ थी ये सब शुणिकी कौन भावे मद पिकी जी टर्चर कर 8 वर्ष टर्चर क्या किए करे आगे कौन से कथा आस